गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, माई सेल्फ रजनीश कुमार, सिविल इंजीनियर। मैं इस वीडियो में आप लोग को ये बताने जा रहा हूँ कि साइट पर बालू कैसे नापे। तो दोस्तों, हमने एक एग्जांपल लिया है और हमने साइट पे खुद किया है, मेजर किया है बालू। तो देखिए, जैसे ये ट्रक की ट्राली हो गई, लंबाई 16 फीट 2 इंची, चौड़ाई 7 फीट 10 इंची, ट्राली की हाइट 6 फीट 3 इंची। देखिए दोस्तों, हम सारे डेटा इधर लिख लिए हैं। एल 16 फीट 2 इंची, बी विड्थ 7 फीट 10 इंची, हाइट ऊंचाई 6 फीट 3 इंची। तो दोस्तों देखिए, इसको हम जो इंच में है सारे वैल्यू, उसको हम फीट में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो जो 2 इंची है उसको 12 से डिवाइड कर देंगे जब, तो आ जाएगा वो फीट में वैल्यू। तो आ जाएगा ये 0.166। वैसे दोस्तों, इसको भी जो 10 इंची हैं इसको भी कर लेंगे तो 0.83 फीट। और ये 3 इंच को भी हम कन्वर्ट कर लेते हैं फीट में, तो ये आ गया 0.25 फीट। अब ये जो इंच में है तो फीट में आ गया सब। अब इसको जोड़ लेते हैं। अब ये फीट तो हो जाएगा यल बराबर 16.16 फीट में हो गया 7.83 फीट। एच हो गया 6.25 फीट। दोस्तों, वॉल्यूम निकाल लेते हैं। ट्राली की वॉल्यूम, ट्राली का आयतन, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई 7.83 इंटू 6.25, ये सारे वैल्यू फीट में हैं। तो करेंगे दोस्तों, आ जाएगी ये वैल्यू अप्रॉक्सीमेट, ये 789 पॉइंट समथिंग कुछ आएगा क्यूबिक फीट। 60 में इसको CFT भी लिख सकते हैं, CFT। साइड पर दोस्तों ऐसे ही ट्रक ट्राली का हम बालू मापते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, और वैसे ही मैं सिविल इंजीनियरिंग वीडियो लाता ही रहूँगा। बाय दोस्तों।